हेलो वेलकम बैक टू माय चैनल तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कार्लीस का एपिसोड थ्री पार्ट वन स्पॉइलर एक छोटा सा स्पॉइलर लेकिन इमोशन से भरा हुआ है इसे आप लोग पूरा जरूर देखें तो चलिए शुरू करते हैं जब अपनी क्वार्टर वापस लौटती है तो गार्डन के पास से गुजरी वही जगह जाओ कुछ दिन पहले उसका सामान तीन कैदी से सामना तीन कैदियों से हुआ था वो रुक गई क्योंकि ठीक उसी जगह एक टूटी हुई ब्रेंच जमीन में लगी थी उसने ध्यान से देखा जहाँ उसने टॉवल देखा था वहीं के पौधे झुक गए थे बेल रास्ते से टप अटकर वेजिटेबल कॉन्टेन के पास गई। ये देखने की उसकी आंखों से धोखा तो नहीं दे रही लेकिन जो उसने देखा वो हैरान करने वाला था टूटे हुए पौधे अब ठीक कर दिए गए थे साफ टेप से उनकी टूटी टहनियाँ जोड़ी गई थी छोटे बैम्बू स्टिक लगाकर रूट्स को संभाला गया था ताकि वो फिर ना गिरे बेल सोच रही सोचने लगी, किसने इतनी केयर और फैशन से ये सब किया होगा हर पौधे में किसी के प्यार मेहनत का झलक दिख रहा था और तभी उसे याद आया कार्ली वो लड़की जो हमेशा चुप रहती थी पर जिसकी हर हरकत में एक रहस्य था बेल ने सोचा शायद कैंडी ने यही किया होगा लेकिन वो नहीं जानती थी कि कैंडी किस सेल में रहती है कभी पूछा ही नहीं था तो उसने डिसाइड किया कि वो सीरियस क्राइम्स अन, अन यूनिट के गेट के पास वेट करेगी एक गार्ड से ने पूछा व्हाट आर यू डूइंग ये डिस्ट्रैक्ट एरिया है बेल ने काम लिखा मैं कार्ली से मिलना चाहती हूँ गार्ड ने जवाब दिया ओह कारली तो लाइब्रेरी में है ये सुनकर बेल चौंक गई हर दिन हाँ गार्ड ने कहा वो हर रोज वही होती है बेल लाइब्रेरी पहुंची और वहाँ का सीन बिल्कुल अलग था शांति से भरी एक छोटी सी जगह जहाँ पुरानी कागज और किताबों से खुशबू हवा में थी सामने एक कोने में कारली बैठी हुई थी वहाँ पर तभी वहाँ पर जमीन पर फर्श पर चारों ओर मेंगा की छोटी छोटी ढेरियाँ रखी थी मेंगो की उसके पास एक एल्डरली वमेन भी थी शायद हाल में ही वो जी आई थी और वो औरत एक गार्डनिंग मैगजीन पढ़ रही थी बेल को देख कर उसने मुस्कुराया फिर इशारे से कारले की तरफ देखा जो जैसे कह रही है टेक केयर ऑफ हर फिर धीरे धीरे वहाँ से चली गई बेल कुछ पल खड़ी रही थोड़ा कन्फ्यूज हुई कारली के पास जाकर बैठ गई वो नहीं चाहती थी कि कारली की नींद टूटे, लेकिन कारली जग गई उसके चेहरे पर नींद की हल्की झलक थी और जब उसकी आंखें खुली उसने सबसे पहले बेल को देखा बेल मुस्कुराई आई केम टू कंपनी वो अपनी पिछली गलती गार्डन वाले इस के लिए समहा मेकअप करना चाहती थी कारली की नींद भरी आवाज़ में कहा नो वे आई एम रीडिंग कॉमिक्स उसने मैंगा बंद करके उसने साइड में रखा पेज को कॉर्नर से मोड़ते हुए बोली आई डिड नॉट नो यू लाइक दिस वन बेल हंसी और कहा, हाउ डू यू हाउ वुड आई नो नेवर टोल्ड मी और उस पर कार्ली के चेहरे पर एक छोटी सी स्माइल पहली बार आई बेल को लगा जैसे उसने किसी दीवार में एक छोटी सी दरार देख ली शायद यही उनकी कहानी की असली शुरुआत होती है एंड देस कार्ली और बेल के बीच का कनेक्शन अब धीरे धीरे और गहराई ले रहा है हर सीन में एक हिडन इमोशन एक साइलेंट बॉन्ड mm -hmm. अगर आपको ये पार्ट पसंद आया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें क्योंकि अगला पार्ट और भी दिल छू लेने वाला होने वाला तो टेन देयर टेक केयर ऑफ योर सेल्फ स्टे स्ट्रॉन्ग स्टे काइंड and i will see you in the next video thanks for watching please subscribe my channel